आज हम एक साउंड सीखेंगे। ये 50 नंबर लेटर इंग्लिश अल्फाबेट का, जिसका नाम है औ। ओ नहीं है, औ। इंग्लिश अल्फाबेट में 50 नंबर लेटर, 15 नंबर लेटर, इसका नाम है औ। ये हमेशा औ का साउंड नहीं करता, कहीं अ करता है, कहीं आ करता है, कहीं ऊ भी करता है। इस तरह का साउंड होता है। तो अभी हम इसका एक साउंड लिए हैं। लेटर का नाम औ है, पर ये साउंड आ करेगा। पूरा आ नहीं, आधा आ में रहेगा। आ जैसे हम करते हैं FUN, वहां पे यू का साउंड अ, फन। RUN, रन। इस तरह का ये औ का साउंड भी आ होगा। पूरा आ नहीं कहना, आ में रहना। जैसे OUTHER, ये लेटर हम पढ़े, अभी पढ़ेंगे। आर साइलेंट है, अदर, अदर, ऑदर नहीं है, ओ नहीं, अदर। MOTHER, आर साइलेंट है, औ का साउंड अ, मदर, मदर, अदर, मदर। BROTHER, आर साइलेंट है, औ का साउंड अ, ब्रदर, ब्रदर नहीं, ब्रो नहीं, ब्रा। ऑदर नहीं, अदर। मदर नहीं है, मदर। ब्रदर नहीं है, ब्रदर, ब्रदर। अदर, मदर, ब्रदर। मॉनी नहीं है, MONEY, इसको मॉनी बहुत लोग कहते हैं, मॉनी नहीं। मन, मन। HONEY, हनी नहीं है ये, हनी, हा, अब का साउंड आएगा, हनी। ये SOME, सॉन्ग नहीं है, सा, साम। समय का साउंड आ नहीं, आ होता है। देखिए साम। LOVE, लॉब बहुत बोलते हैं, ये लव, वी, वह, लव, ला, ला, लव। DOVE, ये डोग नहीं है, डव, ड, आ का साउंड है। ABOVE, ये बॉब नहीं है, अबाव, above। NOTHING, नॉथिंग नहीं है, nothing, ना। फिर से मैं पढ़ देता हूँ। हर वर्ड में 10 वर्ड हम लिए हैं एग्जाम्पल में। हर वर्ड में औ है, और हर वर्ड में औ का साउंड अ होगा। जैसे अदर, मदर, ब्रदर, मनी, हनी, सम, लव, डव, अबाव, नथिंग। इसको ध्यान देना है। ये कुछ वर्ड्स हम लिए हैं, तो हमेशा साउंड को ध्यान देना है। लेटर पढ़े नहीं जाते, साउंड को देखना है, साउंड को सुनकर उसी तरह पढ़ना है, करेक्ट करना है। कुछ हम वर्ड्स लिए हैं, फिर से मैं पढ़ देता हूँ। अब का साउंड अ होता है बहुत जगह। अदर, मदर, ब्रदर, मनी, हनी, सम, लव, डव, अबाव, नथिंग। धन्यवाद।